हाय फ्रेंड्स, जस्ट टूटो के एक और नई वीडियो में स्वागत है। और आज हम बात करते हैं बाइक अगर बंद हो जाता है तो हम सबसे पहले क्या चेक करें। तो हम आते हैं और जानते हैं और समझते हैं। तो अगर हमारी बाइक चाबी ऑन कर रखा है, अगर स्टार्ट नहीं हो रही, किक लगा रहे हैं लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही, लेकिन लाइट जल रहा है, तो हो सकता है कि पेट्रोल टैंक के अंदर फ्यूल ख़त्म हो गया हो, पेट्रोल ख़त्म हो गया हो, या फिर हो सकता है कि हमारा स्पार्क प्लग शॉर्ट हो चुका हो। तो स्पार्क प्लग का क्या वर्किंग होता है, क्या कार्य करता है, तो वो आज हम चेक करते हैं और समझते हैं वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले हमें क्या काम करना होगा, स्पार्क प्लग को चेक करेंगे। तो स्पार्क प्लग को चेक करने के लिए हमें क्या काम करना होगा, सबसे पहले प्लग कैप निकालेंगे और प्लग कैप को देखेंगे कहीं प्लग कैप लूज तो नहीं है। तो हमने प्लग कैप निकाला, प्लग कैप चेक किया, प्लग कैप भी बराबर है हमारा। फिर नेक्स्ट हमारा आता है स्पार्क प्लग। तो स्पार्क प्लग हम देखते हैं कि स्पार्क प्लग को हम रिंग स्पैनर की मदद से या रिंग स्पैनर की मदद से भी हम खोल सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल है वो हम उसका यूज़ कर सकते हैं। हमने इसको स्पैनर के माध्यम से भी इसको ईजी तरीके से ओपन कर दिया। तो ये हमने स्पार्क प्लग को निकाला इधर और इसको देखते हैं, चेक करते हैं। और ये स्पार्क प्लग निकल गया। तो जैसे कि देख पा रहे हैं कि स्पार्क प्लग बिल्कुल ख़राब हो चुका है और स्पार्क प्लग का आगे का जो ग्राउंड इलेक्ट्रोड है वो भी कट चुका है। तो ऐसी कंडीशन आ जाती है तो हमारी बाइकों में क्या होता है, स्पार्क प्लग का ग्राउंड इलेक्ट्रोड और सेंटर इलेक्ट्रोड कट जाता है तो हमारी बाइक में चिंगारी छोड़ना बंद कर देता है। स्पार्क प्लग का जो मेन काम होता है स्पार्क देना, नाम से ही मालूम पड़ रहा है कि स्पार्क प्लग का जो काम होता है चिंगारी देना, यानी कि स्पार्क देना। हमारे बाइक के इंजन के अंदर जो फ्यूल मिक्सचर होता है उस मिक्सचर में चिंगारी देने का काम करता है। अगर ये सही से चिंगारी दे पा रहा है तो हमारी बाइक अच्छे से स्टार्ट हो जाती है, ईजी तरीके से स्टार्ट हो जाती है। अगर ये चिंगारी नहीं दे पा रहा है तो बाइक स्टार्ट नहीं होती है। तो हम देखते हैं कि चिंगारी किस तरीके से देता है और कैसे काम करता है। तो हमने इसको क्या काम करना है, सबसे पहले हमें क्या काम करना है, स्पार्क प्लग को उसी प्लग कैप में हमें लगा देना है। प्लग कैप में लगाने के बाद हम क्या काम करेंगे, हम इसमें चाबी ऑन करेंगे और चाबी ऑन करने के बाद देखते हैं, चाबी ऑन किया और किक मार के देखते हैं तो देख रहे हैं कि इसमें स्पार्क हो रहा है, स्पार्क हो रहा है, लेकिन स्पार्क थोड़ा सा कम हो रहा है ऐसा लग रहा है। तो हम क्या काम करेंगे, अगर स्पार्क साइड में हो रहा है, लेफ्ट हो रहा है, राइट हो रहा है, वो फ्रंट पे नहीं, टॉप पर नहीं हो रहा, तो हमारा स्पार्क प्लग शॉर्ट है उस कंडीशन में। तो हम उस कंडीशन में स्पार्क प्लग को क्या कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। तो नया स्पार्क प्लग और पुराना स्पार्क प्लग में आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ। तो हमारे पास एक हेला कंपनी का स्पार्क प्लग है जैसे कि देख पा रहे हैं, और इसमें आप देख रहे हैं कि इसका जो ग्राउंड इलेक्ट्रोड काफ़ी कट चुका है और इसका जो ग्राउंड इलेक्ट्रोड्स है और सेंटर इलेक्ट्रोड है काफ़ी अच्छा है। तो ऐसी कंडीशन में हमें स्पार्क प्लग को चेंज कर देना चाहिए। कंपनी जितनी भी कंपनियां हैं, ब्रांडेड कंपनियां हैं, हीरो, बजाज, टीवीएस, सभी कंपनियों का कहना है कि स्पार्क प्लग को प्रत्येक 15,000 किलोमीटर के बाद हमें चेंज कर देना चाहिए। तो अच्छा स्टार्टिंग होगा, इजी स्टार्ट होगा और माइलेज भी अच्छा मिलेगा और स्लो पर बंद नहीं होगा, झटके नहीं लेगा, मिस फायरिंग नहीं करेगा, मिसिंग नहीं करेगा। तो ऐसी बहुत सारी कंप्लेंट से हमारी बाइकें बची जाती हैं अगर हम सही समय पर हमने अपने स्पार्क प्लग को हम चेंज कर देते हैं। तो आते हैं, चेक करते हैं और देखते हैं। तो हमने ओल्ड वाला स्पार्क प्लग यहाँ रखा हुआ है और नए स्पार्क प्लग में हम क्या काम करेंगे, थोड़ा सा पेट्रोल भी डालते हैं और देखते हैं कि जी चिंगारी के माध्यम से आग लगा पाता है या नहीं। तो हमने इसमें क्या काम किया, थोड़ा सा पेट्रोल भरा इसमें और पेट्रोल भरने के बाद यहाँ पर लगाया और इसमें किक लगाया। और देखा, जैसे कि देख पा रहे हैं, तुरंत इसमें आग लग गया। तो इस तरीके से इसमें क्या होता है, ये चिंगारी देगा और चिंगारी देने से इसमें क्या होता है, आग लग जाता है। एक बार वापस ट्राई करते हैं। जैसे कि देख पा रहे हैं, स्पार्क प्लग चिंगारी दे रहा है और आग भी लगाने का काम कर रहा है। तो इस तरीके से स्पार्क प्लग का काम क्या होता है, स्पार्क प्लग का काम क्या होता है, चिंगारी देता है और चिंगारी के बेस पर वो आग लगा देता है। और जब तक इंजन के अंदर विस्फोट होता रहता है, फायरिंग होती रहती है और हमारी बाइक का इंजन चलता रहता है, रन होता रहता है। तो स्पार्क प्लग का मुख्य काम क्या होता है, ओनली चिंगारी देने का काम करता है।
कंबसन चेंबर के अंदर। तो और अधिक जानकारी लेने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड थैंक यू।